वालेकुम, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हमारे पास ये MP3 बनने के लिए आई है GTS 1551। इसकी आवाज़ का मसला है, यानी हम कार्ड लगाकर जैसे प्ले करते हैं तो साउंड प्रॉब्लम करता है, यानी कोई भी बटन प्रेस करते हैं तो साउंड छोड़ जाता है। आपको दिखा देता हूँ मैं, देखें। जी, आपने देखा कि बाकी हर चीज़ इसकी ओके है, ये लाइट वगैरह सब ऑन है, यानी ओके चल रही है। सिर्फ हम कार्ड लगाते हैं और जैसे ही साउंड प्ले होता है ना, सॉन्ग चलता है, तो हम किसी भी उसको प्रेस करते हैं बटन को तो वो साउंड छोड़ जाता है, यानी जैसे डिटेक्शन छोड़ जाता है मेमोरी कार्ड की, सेम वही ऑप्शन आ जाता है। तो ये अब आपको बताता हूँ कि इसका क्या सॉल्यूशन है। इसको खोल लेते हैं हम। इसको यानी इसका हम बोर्ड निकालेंगे, पहले खोल कर बोर्ड निकालते हैं। ये देखें, मैं बोर्ड निकाल दूं फिर आपको मैं समझाता हूं कि इसके अंदर इजी सॉल्यूशन क्या है इसका। ये देखें, इसको हमने खोल लिया। मैं नट खोल के मैंने अलग कर लिया। ये इसके अंदर जो ये क्लिप लगे हुए हैं, ये लाइट की क्लिप निकला हुआ था। लाइट का ख़ुद निकाल देते हैं ताकि बैटरी कम इस्तेमाल हो। तो ये देखें, ये जो भी नया अगर बंदा इसको खोलता है, इसके क्लिप चेक करता है, तो ये अपने क्लिप का अंदाज़ा लगा ले कि कौन सा क्लिप कहाँ लगा हुआ है। गलत नहीं लगाने, अगर आप गलत लगाएंगे तो आपकी MP3 ख़राब हो जाएगी। यानी आप पावर की जगह स्पीकर लगा देंगे, स्पीकर की जगह पावर लगा देंगे तो ज़रूर ये ख़राब हो जाएगी। ये एहतियात करना है। अगर नया बंदे समझ नहीं आ रही तो अपने निशान लगा लेगा। तो बाकी इसका बोर्ड में निकाल लेता हूँ, क्योंकि बोर्ड निकालने के नीचे इसके जो बटन है, हमें वहाँ से पता चलेगा कि क्या मसला कर रहा है। ये देखें, इसका बोर्ड मैंने निकाल लिया है। अब क्लिप निकाल लूँ, अब बताता हूँ आपको मैं। ये देखें, क्लिप थोड़ा तंग कर रहा है, ठीक है। अच्छा, ये देखें, अब इसका जो ये बोर्ड के बटन है ना, नज़र आ रहे हैं, तो इन बटनों में मसला है इसका। इसका ये कीज़ जो है ना, जो हम आवाज़ यानी वॉल्यूम इसका कम करते हैं बढ़ाते हैं, उनका मसला आ रहा है। हम क्या करेंगे, इसको पेट्रोल से इनको वॉश करेंगे। पेट्रोल हो या थिनर हो, थिनर या पेट्रोल से आप वॉश कर सकते हैं। तो ये देखें, पहले वॉश कर लेंगे, उसके बाद हम इस बटन के अंदर थोड़ा सा पेट्रोल या थिनर रख कर हम इसको वर्क करते रहेंगे। ये अपना इसके अंदर कार्बन आ जाता है, कार्बन क्लियर हो जाएगा, तो ये अपनी जगह ओके हो जाएगी। उसके बाद पेट्रोल या थिनर से हम इसके पहले तो बोर्ड वॉश कर लिए, बोर्ड वॉश करने के बाद में पेट्रोल या थिनर हो, इन दोनों में से कोई एक चीज़ हो। ऑयल इस्तेमाल नहीं करना, ऑयल को छोड़ देना है आपने। ऑयल बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है इसमें, क्योंकि ऑयल इस्तेमाल करने से और ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे। तो ये देखें, हम ऐसे पेट्रोल या थिनर के ज़रिए से थोड़ा थोड़ा पेट्रोल डालकर इसको हम वर्क करते रहेंगे, बटन को प्रेस करते रहेंगे तकरीबन सब बटनों को। उसके बाद ये अपनी जगह यानी वर्क करना स्टार्ट कर देंगे, और अच्छे से वर्क करेंगे तो सही हो जाएंगे इसके बटन। ये देखें ना, ये बटन प्रेस करते रहेंगे हम इनके, कोई पेट्रोल वगैरह थिनर डाल के। ये उसके बाद मैं आपको चेक कराता हूँ कि यानी कितना अच्छा वर्क कर रहे हैं। और ये जो आवाज़ का मसला था, साउंड का जो छोड़ रहा था डिटेक्शन की तरह ऑप्शन आ रहा था, वो ओके हो जाएगा।
लाइंस लाइंस लाइन चाहते हैं। अब इसमें क्लिप लगाकर चेक करते हैं हम कि वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। लेकिन बैटरी और स्पीकर वाला ख्याल से लगाना है, उलट ना लग जाए। ऐसा ना हो कि स्पीकर वाला बैटरी की जगह, बैटरी वाला स्पीकर की जगह, क्योंकि दोनों साथ होते हैं इसके। इसीलिए मैं बार बार यही आपसे दोहरा रहा हूँ कि साथ साथ होने की वजह पर हम उसकी जगह वो ऐसा ना लगा दें कि हमारी MP3 ख़राब हो जाए। तो अब चेक करते हैं इसका वॉल्यूम, और बटन प्रेस करेंगे डिटेक्शन कोड करेंगे। एक दोस्त ने अजीब सवाल किया। एक दोस्त ने अजीब सवाल किया था। अब ये ओके है। इसके बटन का मसला था जो वॉश होने से अब ओके हो गया है। आप वॉश करने के बजाय आप न्यू बटन भी लगा सकते हैं, फिर भी ओके हो जाएगी आपकी। अब ये ओके है, हम फिट कर देंगे इसे।